हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं जो आपसे शेयर कर रही हूँ कि आज हम केक बनाने जा रहे हैं। केक की रेसिपी यूँ होगी, ये मैंने 2.5 कप मैदा लिया था और 2 टेबल स्पून जो है मैंने उसके अंदर डाला है बेकिंग पाउडर। ये मैं एग तोड़ रही हूँ, ब्लेंड कर रही हूँ। मैं 3 एग डाले हैं मैंने और ये वनीला एसेंस 1 टीस्पून। अब इसी तरह ये 1 टीस्पून जो है सिरका डाल रही हूँ, इसके अंदर ऐड करूँगी। अब ये 1.5 जो है ऑयल का कप, इसको ब्लेंड कर दूँगी इस तरह। अब 2 कप मैंने चीनी के ऐड कर रही हूँ इसके अंदर। अब ये हो रहा है ब्लेंड। हमारे जूसर का जग का जो है ढक्कन टूट चुका है और इसके ऊपर मैंने बाउल रखा है, आपको नज़र आ रहा होगा। और 1 कप दूध मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। आज बच्चों को केक खाने का मन कर रहा है तो आज केक बन रहा है। ये मैं कोको पाउडर डाल रही हूँ, कुछ ये अंदाजे के मुताबिक ही 2 टीस्पून जो है ना ऐड कर रही हूँ इसके अंदर। ज़्यादा से ज़्यादा जितना अच्छे तरीके से आप इसको मिक्स करेंगे इतने ही आपका अच्छा केक बनेगा। ये आपको नज़र आ रहा है इसकी लुक कैसी हो गई है, ये देखिए, चेक करें ये किस तरह इसकी लुक हो गई है। अब इसको मैं ओवन में रखूँगी। ये देखिए, चेक करें कि लुक कितनी अच्छी आ गई है। अब मैं इसे ओवन में रखने लगी हूँ। ये देखिए, आपको नज़र आ रहा है। ये मैं इसे चेक कर रही हूँ कि पक गया है कि नहीं। भी थोड़ा सा कच्चा है और इसे दोबारा अंदर रख रही हूँ। बस 4 सेकंड लगा रही हूँ मैं इसे, अगेन इसे रखती है। देखिए यमी यमी केक रेडी है, चेक करें।